एक तोता सेब के दरख्त पर रहता था और वहां सेब खा रहा होता था। अचानक एक शिकारी आता है और तोते को गोली मारकर गुरा देता है। तोता जमीन पर गिरता है और बेहोश हो जाता है। शिकारी ये समझकर कि तोता मर चुका है, वहां से चला जाता है। ये सब एक रहम दिल कबूतर देख लेता है। वो फौरन तेजी से दौड़कर तोते के पास आता है। तोता होश में आकर कबूतर से मदद मांगता है। कबूतर उसे उठाकर एक महफूज जगह पर ले जाता है। इसके जिस्म से गोली निकालता है, दवा लगाता है और पट्टी भी कर देता है। कुछ देर बाद तोता ठीक हो जाता है, लेकिन कबूतर रोता रहता है क्योंकि किसी ने उसको लायक नहीं किया।